गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, टुडे वी बिगिन न्यू यूनिट 10. आई एम ओल्डर नाउ. मैं अब बड़ा हो गया हूँ. एक छोटी सी पोएम है जो हम रीड करेंगे. सो ओपन योर बुक पेज नंबर 63. लेट्स स्टार्ट. व्हेन वंस आई वाज अ टाइनी टोट, फॉर लिटिल थिंग्स आई क्राइड ए लॉट. यानी ये बच्चा कह रहा है जब मैं छोटा था तो हर चीज़ के लिए जिद करने लग जाता था और रोने लग जाता था, चिल्लाने लगता था. द डे आई फील एंड हर्ट माई नी. जब मैं छोटा था तब गिर जाता था, गिरने से घुटने में चोट लग जाती थी तब भी रोने लगता था. और वेन आई सा बम्बल बी, और जब मैं भंवरे को देखता था, बम्बल बी को देखता था, तब भी चिल्लाता था, रोता था. आई एम बिगर नाउ एंड ओल्डर टूडे. लेकिन वो अब कह रहा है कि अब वो बड़ा हो गया है, बहुत बड़ा हो गया है. आई ऑफ्टन फॉल वेन आई डू प्ले. और जब वो छोटा था तो गिर जाता था, मोस्टली खेलते खेलते हर बच्चे गिरते हैं. वैसे ये कह रहा है कि जब मैं छोटा था तो खेलते खेलते गिर जाता था. आई गेट अप एंड डस्ट ऑफ माई क्लॉथ्स. और फिर मैं उड़ता था और अपने जो गिरने से जो धूल मिट्टी लग जाती थी कपड़ों पे उसको साफ़ करता था. एंड वाइप द मड ऑफ माई नोज. और फिर जो गिरने से जो मिट्टी धूल में नाक में भी चली जाती थी तो उसको साफ करता था. आई एम टॉलर नाउ एज यू कैन सी. लेकिन वो कह रहा है कि अब मैं लंबा हो गया हूँ जैसे कि आप लोग देख सकते हैं. आई डो नॉट नो हाउ टॉल आई विल बी. लेकिन ये कह रहा है कि मुझे नहीं पता मैं कितना लंबा होऊंगा, बट मैं बड़ा हो गया हूँ, लंबा हो गया हूँ. बट मम्मा से ईच डे यू ग्रो. लेकिन मम्मा कहती है कि तुम हर दिन बड़े हो. आई बॉट दो जीन्स ए मंथ एगो. फिर वो अपनी जीन्स दिखाता है जो ए मंथ एगो पहले खरीदी थी. यानी ये छोटी सी पोएम है आई एम ओल्डर नाउ की. नाउ रीड विथ मी पेज नंबर 63. दैट आई एम ओल्डर नाउ. When once I was a tiny tot, for little things I cried a lot. The day I fell and hurt my knee, or when I saw a bumblebee means bhaunra, I am bigger now and older today. I often fall when I do play. I get up and dust off my clothes and wipe the mud off my nose. I am taller now as you can see. I do not know how tall I'll be, but mama say each day you grow. I bought two jeans a month ago. Okay, now see hard word. Bumblebee, a bee with black and yellow stripes. यानी bumblebee क्या होती है? A bee होती है, एक मधुमक्खी होती है जिस पे black and yellow stripes होती है. Wipe, use a cloth to clean something. यानी किसी कपड़े से साफ करना. Wipe. Often means many times, अक्सर, mostly. Okay. Now you write on your notebook. Adverb. Thank you.